बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अरहम नवीद और अरहम से ह्यूरिस्टिक टॉक्स चैनल में आपको वेलकम करता हूं। तो व्यूअर्स, आज के वीडियो का टॉपिक एक क्वेश्चन के बारे में है कि ऑस्ट्रेलियन पैरट्स की जो सियर है, जो नोज़ है, वो ब्राउन क्यों हो जाती है। तो ब्राउन और वाइट में फ़र्क जानते हैं, तो अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। तो व्यूअर्स, अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा ये क्वेश्चन है कि क्या आज आपने सूरह इखलास और दुरूद इब्राहिम पढ़ा? अगर नहीं पढ़ा तो काइंडली पढ़ लीजिएगा। तो क्वेश्चन हमारा सियर के बारे में है, नोज़ के बारे में है, फीमेल पैरेट की, जो कि ब्राउन भी हो जाती है, ब्लूइश भी होती है, नीली भी होती है, ब्राउन कलर में भी होती है, वाइट कलर में भी होती है। जो ब्लू नीला कलर होता है वो बहुत लाइट सा होता है। पिक्चर में मैं आपको शो करता हूँ, ये बहुत लाइट कलर होता है जो कि फीमेल की इंडिकेशन करता है कि ये फीमेल पैरेट है। वाइट सियर है, वाइट नोज है, लेकिन ब्लू हल्का सा शेड है। अब क्वेश्चन ये है कि ब्राउन क्यों हो जाती है, ब्राउन सियर का क्या मतलब है? जब भी आपको फीमेल पैरेट की सियर नोज ब्राउन नजर आने लग पड़े, आपको वो डल सी नजर आने लग पड़े, ब्लू शेड ना रहे, एग्जैक्ट वाइट कलर ना रहे, सफेद कलर ना रहे, आपको ब्राउन शेड नज़र आ रहा हो, तो आपने समझ लेना है कि आपकी फीमेल पैरेट या अंडों पर है या हीट पर है, अंडे देना चाह रही है। तो जब भी ऐसा सिनेरियो नज़र में आता है तो ये क्लियरली जो है ना, वो इंडिकेट कर रहा होता है कि आपकी जो फीमेल पैरेट है वो अंडों पर है या अंडे देने वाली है। तो इस चीज़ को आपने हरगिज़ ये नहीं लेना कि फीमेल पैरेट की सियर जो है वो ब्राउन भी होती है। डेफिनेटली ब्राउन होती ही फीमेल पैरेट की है, लेकिन तब होती है जब वो ब्रीड के मूड में हो। तो ये फ़र्क आपने याद रखना। बाकी फीमेल पैरेट की वाइट ही नोज़ होती है, बाकी जितने भी कलर हैं, चाहे वो पिंकिश है, चाहे वो ब्लू है, चाहे वो पर्पल है, वो मेल पैरेट, नर पैरेट की सियर के कलर्स होते हैं। फीमेल पैरेट का जस्ट वाइट होता है, ब्राउन तब होता है जब वो ब्रीड में होती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर बेनिफिट देगी। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।